नमस्कार मित्रों, काली खांसी जड़ से करे खत्म। खांसी कोई भी हो, खांसी कुकुर ढांस वाली खांसी हो, काली खांसी हो, सर्दी जुखाम वाली खांसी हो, टाइफाइड के बुखार वाली खांसी हो या डेंगू बुखार वाली खांसी हो, खांसी कोई भी हो, बलगम वाली खांसी हो, खांसी कोई भी हो, आज हमारे बताए हुए नुस्खा अगर आप प्रयोग करेंगे तो कोई भी खांसी होगी वह खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। चाहे 1 वर्ष से आप खांसते रहे होंगे, खांसी आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। खांसी कई कारणों से होती है। पहले आप यह जान लीजिए खांसी क्यों होती है। खांसी कई कारणों से होती है। पहला तो खांसी आपको गरम और सलद के कारण खांसी आने लगती है, जिसके कारण से बलगम जम जाता है, खांसी आने लगती है। कहीं से धूप से आप आए और ठंडा पानी पी लिए और खांसी आने लगी गरम ठंडा से। कभी कभी आप स्नान नहीं किए हैं 2-3 रोज 4 रोज और अब मौसम टेम्परेचर ठंडा मौसम में चले गए तो गरम और ठंडा से भी खांसी आने लगती है। कभी कभी सर्दी जुखाम हो गया फिर भी खांसी आने लगती है और यह खांसी बिगड़ जाती है जब तो कुकुर ढांस वाली खांसी आने लगती है, जिसे वैदिक भाषा में काली खांसी कहते हैं। वह खांसी जल्दी जाती ही नहीं। अंग्रेजी दवा आप करते रहेंगे, खांसते रहेंगे, दवा पी लेंगे, थोड़ा सा आराम हो जाएगा, लेकिन खांसी जाती नहीं। तो जो आज हम नुस्खा बताने जा रहे हैं उस नुस्खा का आप प्रयोग करेंगे तो अगर आपके आंत्र ज्वर भी रहेगा, टाइफाइड भी रहेगा या मियादी बुखार जिसे कहते हैं वह भी रहेगा तो उस नुस्खा के प्रयोग से वह खत्म हो जाएगी। तो चलिए हम आपको उस नुस्खा के विषय में बताते हैं कि जिसका प्रयोग करने से बुखार, बलगम, खांसी कुछ भी चीज हो वह सब खत्म हो जाएगा। मित्रों, तो सबसे पहला आपको यह काम करना है कि आप स्नान करना मत छोड़िएगा। चाहे गर्मी हो चाहे ठंडी हो, स्नान करना मत छोड़िएगा, नहाते रहिएगा। अगर गर्म और सर्द से हो और चाहे ठंडा गर्म से हो, चाहे किसी कारणवश खांसी आती होगी वह खत्म हो जाएगी। आपको लेना क्या है? घरेलू नुस्खा लेना है जो आपके रसोई में मिलती है, आपके गार्डन में मिलती है। वह पौधा 1-2 किलो पानी आपको लेना है। एक हांडी, नई हांडी आपको लेना है जिसमें 2 किलो पानी आ जाए। ध्यान रखिए अगर नहीं मिल रहा है हांडी तो आप किसी पात्र का प्रयोग कीजिएगा, लेकिन एल्युमिनियम के पात्र में आप पानी को मत रखिएगा। स्टील का पात्र हो, कांसे का हो, फूल का हो चलेगा, लेकिन एल्युमिनियम का पात्र न हो। 2 किलो पानी, आधा 1 पाव गुड़, शुद्ध 1 पाव से 300 ग्राम गुड़, 50 ग्राम अदरक, 1 आड़ा मरीच, 1 आड़ा मरीच, 5 फूल लौंग। खड़ा मरीच को 2 टुकड़ा कीजिएगा, फोड़िएगा मत। 5 आड़ा लौंग और तुलसी का पत्ता। ध्यान रखिएगा, सब जानते हैं, सब करते हैं, लेकिन जो नुस्खा हम बताने जा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिएगा। तुलसी का पत्ता बढ़िया 1 मुट्ठी दबाकर मजबूत, और लिसोरा का पत्ता कम से कम इतना हो, तौलने पर 1 पाव से 1.5 पाव से कम न हो, और हरसिंगार का 5 पत्ता। आइए हम आपको हरसिंगार का पत्ता दिखाते हैं। यही है आपका हरसिंगार। इस पत्ते में जब फूल आती है हरसिंगार में तो नीचे नारंगी कलर का डंठल में इसके फूल इस समय नहीं लगा हुआ है। नारंगी, इसके फूल के डंठल में नारंगी कलर का डंठल होगा, ऊपर सफेद होगा। यही है हरसिंगार। और इसका 5 पत्ता और लिसोरा का पत्ता जरूर हो।
स्वादानुसार नमक थोड़ा सा डालकर खाना खाने के शाम को बाद में और शाम को सुबह खाना खाने के पहले अगर आपने ये 2 बार पी लिया, पानी जब 2 लीटर आप डालेंगे, अहरा पर रखिएगा, गाय के कंधे पर रखिएगा और वह जब पक जाए कम से कम 3 पाव पानी बचे, बढ़िया से कुनकुना आप आराम से पीजिए, पूरा पी जाइए। उसके बाद पानी मत पीजिएगा। आपका शरीर के अंदर आपके कितना भी खतरनाक से खतरनाक खांसी आती होगी और कैसा भी बलगम जमा होगा, सब साफ हो जाएगा। कम से कम आप 2 खुराक, 3 खुराक, 4 खुराक जरूर पी लीजिएगा। 1 खुराक पीते ही आपकी खांसी 30, 70 से 80% कम हो जाएगी। ये मेरा अजमाया हुआ नुस्खा है। खुद मैं 3 वर्ष तक खांसा था। काली खांसी में हम फंसे हुए थे, बहुत तकलीफ में थे। यह हमारा नुस्खा बहुत पुराना है। यह हमारे जो पूर्वज थे, बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, हम उनके नुस्खा का प्रयोग नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन जब हम 3 वर्ष भोग चुके तब इस नुस्खे का प्रयोग किया मजबूरन और उसका हमें 100% रिजल्ट मिला। हम आज स्वस्थ हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है, जो आप पानी पीजिएगा 4 रोज 5 रोज तक, आप 5 लीटर पानी उबाल लीजिए, 1 मुट्ठी उसमें तुलसी का पत्ता डाल दीजिए, वही उबाल कर रख दीजिए, वही पानी आप पीजिएगा 5 रोज। कैसा भी बलगम हो, कैसी भी खांसी हो, रिकॉर्ड रामबाण 100% रिजल्ट की यह औषधि है। दूसरा नुस्खा मित्रों, इन 2 नुस्खों में से आपको यह बहुत ही मोस्ट नुस्खा है। उसके बाद अगर आप यह व्यवस्था नहीं कर पाते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, अदरक का जूस निकाल लेना है खून कर, और एक दियली ले लेना है, बड़ी सी दियली, और उस दियली को अच्छी गाय के कंडे में उसको डाल देना है, जलती हुई कंडे में डाल देना है। वह इतना हीट हो जाए और अदरक का जूस कम से कम 50 से 100 ग्राम आप खून कर निकालिएगा तो 25 से 30 ग्राम आपका उसका रस निकलेगा। और जब वो कंडा में जब डाली हुई दियली एकदम हीट हो जाए तब आप उसको बाहर निकालिएगा और निकालकर उसी में उस अदरक के जूस को डाल दीजिएगा। वह उबलेगा और जब वह उबल कर जब एकदम ठंडा हो जाए, हल्का कुनकुना रह जाए, सहने योग्य दियली रह जाए, तो उसमें उसके अनुसार शहद डालकर आप वही 2 बार 3 बार 4 बार 5 बार चाट लीजिएगा। शाम कीजिए, एक बार शाम को खाना खाने के बाद, सुबह खाना खाने के पहले, लेकिन चाटने के बाद पानी मत पीजिएगा। देखिएगा कैसा भी हृदय में, सीने में कफ जमा होगा, कैसी भी खांसी होगी, रिकॉर्ड रामबाण औषधि है। दोनों नुस्खा में से कोई एक नुस्खा कर लीजिएगा, देखिएगा आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। और माँ, बहन, भाई, भतीजा, छोटा बच्चा, बुढ़ा, जवान सबको पिला सकते हैं। गर्भवती माता भी चाट और पी सकते हैं, किसी को भी आती होगी, क्योंकि खांसी जानलेवा हो जाती है। उस स्थिति पर कोई औषधियां काम नहीं करती, सिर्फ आयुर्वेदिक औषधि पर काम करती है। आप इस नुस्खा को करके देखिएगा। दूसरे को, अगर आपको खांसी आती होगी, आप स्वस्थ हो जाएंगे, किसी दूसरे को भी शेयर कीजिएगा, औरों से भी बताइएगा, ताकि इसका सब लाभ पाएं और हम सभी को आशीर्वाद मिले। अगर आपकी पशु भी ढांस रही है और वह खांस रही है और सर्दी जुखाम हुआ है, उसके नाक से नाक चू रहा है और मुंह से लार चू रहा है, अगर आपको लगे कि हमारे गाय को सर्दी जुखाम हुआ है और वह ढांस रही है, वह भी खांस रही है, तो सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है, यही नुस्खा बनाना है और 1 लीटर उसको
एक ढरका शाम को दे देना है, एक ढरका सुबह दे देना है। अगर नहीं दे पा रहे हैं तो शाम को खाना पीना खिलाने के बाद एक ढरका शाम को दीजिएगा, फिर एक ढरका सुबह दीजिएगा, 2-3 बार 4 बार आप पिला दीजिए, छोड़िएगा नहीं। आपको भी खांसी आ रही है, आप उसको करते रहिएगा, नुकसानदेह नहीं है। यह जब भी हमारे पेट के अंदर जाएगा हमें बेनिफिट ही देगा। हमारे अंदर के जितने भी कचरा है उसको साफ करेगा, खून को साफ करेगा, नई कांतिवान हमारे चेहरे को, हमारे शरीर को बनाएगी। शरीर के अंदर कहीं भी फोड़ा फुंसी होती रहेगी उसको भी खत्म कर देगी। और यह नुस्खा पशुओं को भी पिलाइएगा, छोटे बच्चे को भी पिलाइएगा, सभी स्वस्थ हो जाएंगे। आपसे निवेदन है कि यह वीडियो बहुत ही यूनिक है। इस वीडियो को सभी लोगों के पास शेयर कीजिएगा, अपने नात रिश्तेदारों में, पशुपालकों में, और सभी छोटे फार्मर, बड़े फार्मर कोई भी हो उनको भी शेयर कीजिएगा और बताइएगा, करके देख लीजिएगा। और